जी अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे चिकन पकोड़ा की एक इजी सी रेसिपी। हाफ़ के जी चिकन के अंदर 2 चम्मच प्लेन फ्लोर के, 2 से 3 चम्मच ये ऐड कर देंगे। उसके बाद 4 चम्मच भर के कॉर्नफ्लोर के ऐड कर देंगे। बाद में कम ज़्यादा हो तो फिर से दोबारा भी डाल सकते हैं। उसके बाद इसमें जाएगा हाफ़ टेबल स्पून ब्लैक पेपर और 1 टेबल स्पून सॉल्ट का। उसके बाद हम 3 से 4 गार्लिक लेके वो इसके अंदर डाल देंगे ताकि चिकन की स्मेल ना आए। अब गार्लिक के बाद हम इसमें सोया सॉस ऐड कर देंगे अपनी मर्ज़ी से। ज़्यादा से ज़्यादा 4 स्पून बहुत है। फिर इस सबको अच्छे से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद चिकन को 30 मिनट्स के लिए छोड़ देना है ताकि सब चीज़ें यकजान हो जाएं। ज़्यादा थिक बैटर नहीं बनाना, नहीं तो वो फिर मोटी लेयर हो जाएगी। जितना इसके ऊपर ये मिक्सचर लाइट लगा होगा उतना ही चिकन ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। इसको अच्छे से मिक्स कर लें। फिर सब चीज़ों को आपस में मिक्स करके लास्ट पे एक इसमें हमने अंडा ऐड कर देना है और उसको भी इस सब में मिक्स कर लेना। अच्छे से हम इन सब चीज़ों को मिक्स करेंगे। आप चाहें तो अपने हाथ से भी मिक्स कर सकते हैं। जी अब हम इसको हाफ़ एन आवर के लिए छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से मैरिनेट हो जाए और उसके बाद फिर हम इसको फ्राई करेंगे। अब 30 मिनट बाद हमने इसको हाई फ्लेम पे घी को गर्म किया है। इसमें अभी फ्लेम को मीडियम करके तो इसमें हम फ्राई करेंगे।